दोस्तों, क्या आपको पता है ज्ञान इंसान को बड़ा बनाता है या अहंकार उसे छोटा कर देता है। आज जो कथा मैं आपको सुनाने जा रहा हूं उसमें स्वयं महाकवि कालिदास भी मात खा गए थे। एक बार कालिदास बोले, माते पानी पिला दीजिए, बड़ा पुण्य होगा। स्त्री बोली, बेटा मैं तुम्हें जानती नहीं, अपना परिचय दो, तब मैं पानी पिला दूंगी। कालिदास ने कहा, मैं पथिक हूं, कृपया पानी पिला दे। स्त्री बोली, तुम पथिक कैसे हो सकते हो? पथिक तो केवल दो हैं, सूर्य और चंद्रमा, जो कभी रुकते नहीं, हमेशा चलते रहते हैं। तुम इनमें से कौन हो, सत्य बताओ। कालिदास ने कहा, तो मैं मेहमान हूं, कृपया पानी पिला दे। स्त्री बोली, तुम मेहमान कैसे हो सकते हो? संसार में दो ही मेहमान हैं, पहला धन और दूसरा यौवन। इन्हें जाने में समय नहीं लगता। सत्य बताओ, कौन हो तुम? अब तक के सारे तर्क से पराजित हो चुके कालिदास बोले, मैं सहनशील हूं। स्त्री बोली, नहीं, सहनशील तो दो ही है। पहली धरती, जो पापी पुण्यात्मा सबका बोझ सहती है, उसकी छाती चीर कर बीज बो देने से भी अनाज के भंडार देती है। और दूसरा पेड़, जिसको पत्थर मारो फिर भी मीठे फल देते हैं। तुम सहनशील नहीं, सच बताओ तुम कौन हो? कालिदास बोले, मैं हठी हूं। स्त्री बोली, नहीं, हठी तो दो ही है, पहला नख, दूसरा केस, जितना भी काटो बार बार निकल आते हैं। सच कहो, कौन हो तुम? पूरी तरह पराजित होकर कालिदास ने कहा, तो फिर मैं मूर्ख हूं। स्त्री बोली, नहीं, मूर्ख दो ही हैं, पहला राजा, जो बिना योग्यता के भी सब पर शासन करता है, और दूसरा दरबारी पंडित, जो राजा को प्रसन्न करने के लिए गलत बात को भी सही सिद्ध करने की कोशिश करता है। थककर कालिदास उस स्त्री के चरणों में गिर पड़े, पानी की याचना करने लगे। वृद्धा बोली, उठो वत्स। कालिदास ने ऊपर देखा तो वहां स्वयं माता सरस्वती खड़ी थी। कालिदास नतमस्तक हो गए। माता बोली, वत्स, शिक्षा से ज्ञान आता है, अहंकार नहीं। तूने शिक्षा के बल पर जो मान और प्रतिष्ठा पाई, उसे अपनी उपलब्धि मानकर अहंकार कर बैठे। इसलिए मुझे ये स्वांग करना पड़ा ताकि तेरे चक्षु खोल सके। कालिदास को अपनी गलती समझ आ गई और भरपेट पानी पीकर वे आगे चल पड़े। दोस्तों, ये कथा हमें यही सिखा, असली शिक्षा वही है जो विनम्रता दे, और असली ज्ञानी वही है जो अहंकार से बचा रहे। याद रखिए, ज्ञान की असली रोशनी विनम्रता से चमकती है, अहंकार से नहीं। आपका दिन शुभ हो। राधे राधे। जय श्री राम।